think about a person who snores, ठीक है. It can be your friend, roommate, partner, पापा लोगों का काम ही क्या है, और है ना. तो आपको पता होगा कि खर्राटों का एक पैटर्न होता है. इट गोज लाइक पॉज पॉज पॉज. तो आप मेंटली प्रिपेयर हो जाते हो कि अब खर्राटा आएगा, अब मैं सोने की कोशिश करूंगा. जो लोग नहीं हंस रहे, तुम ही हो जो खर्राटे मारते हो. My drift, if you catch my drift, I'm real sweet when I get real pissed. Make me a drink real quick, real stiff.